देखिए दोस्तों, मैंने अमेज़ोन से हॉकिंस कॉन्चूरा प्रेशर कुकर ऑर्डर किया है। चलो देखते हैं, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, इसके अंदर क्या क्या मिलता है। ये पॉलीथीन खुला हुआ है। यहाँ से ये पॉलीथीन फटा हुआ है। ये इस पे बिल है अमेज़न का, और एक ये है इसमें पेपर। ये शायद इसका इनवॉइस है। अब ये इस पे स्पेसिफिकेशन दी हुई है इसकी। इसके अंदर क्या है, 5 लीटर इंडक्शन कंपैटिबल स्टेनलेस स्टील। अभी कहीं से नहीं, यहाँ पे भी प्रॉपर इस पे टेप नहीं है, और यहाँ पे भी नहीं है। अंदर इसमें ये अलग है इसकी। और अब ये इसको कर देते हैं एक साइड में। ये इसके अंदर है एक ये कुशन या चेतावनी। सेकंड पे ये है इसके बारे में डिटेल, और किस किस पे ये काम करता है वो चीज़ है। अब ये शायद स्टीमिंग के लिए है, इसको साइड में रखते हैं। हॉकिंस कॉन्चूरा इंडक्शन बेस्ड स्टेनलेस स्टील 5 लीटर प्रेशर कुकर। हैंडल ये तो ठीक है। अभी ये हो गया, इसको रखते हैं साइड में। ये दो चीज़ें हैं, और अब इसमें देखते हैं इसमें क्या है। ये हो गई इसकी सीटी, और ये शायद इसका है वारंटी कार्ड, बिजनेस रिप्लाई कार्ड है, वारंटी कार्ड नहीं। ये हो गया इसका हैंडल और गैस्केट। ये भी ठीक है। ये
आ गई ऑथराइज सर्विस, कहाँ कहाँ पे है, बुक है। फिर ये आ गई इसमें कुक बुक, हॉकिंस प्रेसर की कुक बुक। ये अखिल भारतीय पाक पुस्तिका। बस ये इसमें निकला है। अब ये जो है ये आई होप ये स्टीमिंग के लिए है, स्टीमिंग के लिए है। कोई चीज़ स्टीम करनी है इसके अंदर रख के, तो ये स्टीमिंग के लिए है। और ये लगेगा ऐसे, और ये सीटी लगेगी इसकी ऊपर ऐसे। ये तैयार है हमारा कुकर। प्रोडक्ट फ्रेश है, फ्रेश है या यूज दिख रहा है? यूज तो नहीं हो सकता, स्टिकर। तो कुल मिला के ये ठीक है। ठीक है दोस्तों।